सभी को प्रणाम। मैं अजय कुमार वैद पुनः उपस्थित हूँ आप सभी के समक्ष अपनी अगली रचना लेकर, जिसका शीर्षक है प्रकृति का प्रयोगशाला। देर के लिए मैं क्षमा चाहता हूँ, क्योंकि बहुत गर्मी के कारण और व्यस्तता के कारण मैं कविता अपलोड नहीं कर सका। आप इस कविता का रसपान करेंगे। शीर्षक है प्रकृति का प्रयोगशाला। एक वैज्ञानिक रचना है, विज्ञान से ओतप्रोत है। प्रकृति का प्रयोगशाला हमारा अद्भुत है, निराला है और अनोखा है। प्रकृति का प्रयोगशाला हमारा अद्भुत, निराला है और अनोखा है। मिट्टी, जल, सोना, चांदी, हवा आदि सब बनते यही हैं, पर किसी ने नहीं देखा है। प्रकृति का प्रयोगशाला हमारा अद्भुत, निराला है और अनोखा है। मिट्टी, जल, सोना, चांदी, हवा आदि सब बनते किसी ने नहीं देखा है। अदृश्य रूप से सभी का निर्माण होता है अद्भुत तरीके से प्रकृति में। जीव जंतु पादप सभी पनपते सैने सैने चारों ओर इस धरती में। अदृश्य रूप से सभी का निर्माण होता है अद्भुत तरीके से प्रकृति में। जीव जंतु पादप सभी पनपते हैं सैने सैने चारों ओर इस धरती में। मानव कभी न बना सकता मिट्टी, जल, हवा, खनिज और धूप। इसने अभी तक जो भी बनाया प्रकृति उससे रहती है बिल्कुल नाखुश। मानव कभी न बना सकता मिट्टी, जल, हवा, खनिज और धूप। इसने अभी तक जो भी बनाया प्रकृति उससे रहती है बिल्कुल नाखुश। मानव खुद पर इठलाता है मैंने तरक्की बहुत ली है कर। मानव खुद पर इठलाता है मैंने तरक्की बहुत ली है कर, पर अभी तक कुछ भी बनाया सब कुछ प्रकृति से ही लेकर। मानव खुद पर इठलाता है मैंने तरक्की बहुत ली है कर, पर अभी तक जो कुछ इसने बनाया सब कुछ प्रकृति से ही लेकर। सुई से लेकर जहाज तक अभी तक जो निर्माण हुआ सभी तत्व प्रकृति का ही सिर्फ मानव ने श्रृंगार किया। रहस्य प्रकृति का आदि अब भी समझ लेता आदि मानव। आपदा त्रासदी इतनी ना आती मानव न कहलाता दानव। नष्ट किया अपनी ही बगिया को आप पछतावा कर वह रोता। रक्षा करता प्रकृति को यदि तो मानव हर पल खुश रहता हंसता गाता। नष्ट किया अपनी ही बगिया को अब पछतावा कर वह रोता। रक्षा करता प्रकृति को यदि तो मानव हर पल खुश रहता हंसता गाता। मानव प्रकृति को किया अशुद्ध तभी हुई प्रकृति क्रुद्ध। अभी भी वक्त है संभल जा मानव दिखलाओ अपनी सूझबूझ। अभी भी वक्त है संभल जा मानव दिखलाओ अपनी सूझबूझ। धन्यवाद। आप सभी को अवश्य पसंद आएगी ये कविता। तब तक के लिए अगली कविता लेकर मैं फिर से उपस्थित होऊंगा बहुत जल्द। धन्यवाद।